हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं बताऊंगा फ्रेंड्स आपको एक बेहतरीन रिंगटोन बताऊंगा जिससे फ्रेंड्स आप बोलेंगे प्लीज़ ऐसे वीडियो हम दो रोज़ लेकर आओ। और ये रिंगटोन पहले हमें क्यों नहीं बताया, ऐसा बोलेंगे। सो आपको बेस्ट रिंगटोन ऐप डाउनलोड करने के लिए क्या करना पड़ता है सब कुछ बताऊंगा। तो चलिए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, आपको सबसे पहले प्ले स्टोर में जाना होगा। एक ऐप है, सिंपल से वो ऐप को डाउनलोड करने के लिए प्ले स्टोर में जाने के बाद फ्रेंड्स आपको इधर पे सर्च करना होगा। फ्रेंड्स इधर पे आपको सर्च करना होगा बेस्ट रिंगटोन ऐप बोल के सर्च करना है। इतना सर्च करने के बाद फ्रेंड्स आपको ये ऐप आ जाएगा। इधर पे देखिए ये ऐप कुछ ऐसा है, इधर पे देख सकते हैं। ये ऐप आने के बाद फ्रेंड्स आपको इधर पे सिंपल से इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स ये ऐप को इधर पे इंस्टॉल करें तो ओके, नहीं तो इंस्टॉल करिए ऐप को। इंस्टॉल करने के बाद फ्रेंड्स इसके रेटिंग वगैरह भी देख सकते हैं। 5 मिलियन प्लस से डाउनलोडिंग है। और फ्रेंड्स आपको इधर पे बहुत बोले तो बहुत अच्छे रिंगटोन मिल जाएंगे। आपको मैं रिंगटोन प्ले करके भी बता सकता हूँ। इधर पे देखिए और फ्रेंड्स इधर पे ओपन का ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपल से ओपन पे क्लिक करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको ओपन का ऑप्शन मिल जाएगा। सो ओपन करिए फ्रेंड्स, ये कुछ वेट करना पड़ेगा, वेट करिए। और फ्रेंड्स इधर पे आपको आईफोन रिंगटोन, रोमांटिक रिंगटोन, बहुत सारे रिंगटोन मिल जाएंगे जैसा कि अभी मैं बताऊंगा। सो इधर पे देखिए आईफोन रिंगटोन फर्स्ट पे मिल जा रहा है। इधर पे आप देखिए ओरिजिनल आईफोन रिंगटोन मिल जाएगा। और फ्रेंड्स इधर पे गैलेक्सी S23 मैक्स मिल जाएंगे। और फ्रेंड्स आपको इधर पे रोमांटिक सॉन्ग के रिंगटोन मिल जाएंगे। और भी इधर पे नीचे बहुत सारे रिंगटोन मिल जाएंगे। और फ्रेंड्स आपको इधर पे कोई पसंद नहीं है ऐसा मत ही बोलिए, आपको सभी इधर पे मिस सब कुछ रिंगटोन मिल जाएंगे। फ्रेंड्स आपको इधर पे डाउनलोड करने के लिए इसे ओपन कैसे करते हैं, प्ले कैसे करते हैं बताऊंगा। सो फ्रेंड्स आपको इधर पे रिंगटोन के ऊपर क्लिक करना है। कोई भी रिंगटोन चॉइस कर सकते हैं आप। इधर पे मैं ओरिजिनल आईफोन रिंगटोन चूज़ कर लेता हूँ। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको इधर पे प्ले करना चाहते हैं तो इधर पे प्ले करिए। मैं प्ले कर सकता था लेकिन कॉपीराइट स्ट्राइक आता है इसलिए प्ले नहीं कर सकता। तो फ्रेंड्स इधर पे ऐसा होने के बाद इसको फ्रेंड्स आप इधर पे प्ले का आइकन है तो सिंपल से इसके ऊपर क्लिक करके ये प्ले कर सकते हैं। और फ्रेंड्स इसको यूज़ करना चाहते हैं तो इधर पे इसके ऊपर क्लिक करके फ्रेंड्स इधर पे ये डायल का लोगो है, देखो सिंपल से इसके ऊपर क्लिक करके आप यूज़ कर सकते हैं। इधर पे फर्स्ट नंबर पे आप डाउनलोड कर सकते हैं फ्रेंड्स। इधर पे सेट अलार्म एंड सेट कॉन्टैक्ट रिंगटोन और सेट नोटिफिकेशन डेवलपर रिंगटोन ऐसे करके यूज़ कर सकते हैं। सो आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ फ्रेंड्स ये वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए। और ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।